क्या हाल है तो ठीक है सर। तबीयत ऐसा ठीक ही बिल्कुल फिटिंग टाइटिंग फिटिंग। अच्छा माल सवाल वाले सो के में माशाल्लाह अच्छा सही है सही है दिया दवाइयां अच्छा भी ये दिखाओ सो माल है केरी स्वाड़ी है केरी गबाना में ईशा वीआईपी है अच्छा सही है परली हाँ गाँव तो खूबसूरत है माशाल्लाह अच्छा जा सही है अच्छा या बच्ची है सही है हाँ बच्चे तो गोल्डन है पीस है क्यूट है हाँ गोल्डन अच्छा ये नाल बच्ची दिखा ये बच्ची के मैं ये हाँ इन रंग शांग टाइट है ये भी है सही है कमांडो है जे जा माशाल्लाह जो सही है हाँ टाइटिंग फिटिंग भी आ क्या ईशा सही है काली लगी सही है हाँ माल टाइट है सही है माल में मलाइश की हिना है सही है लून सटी पे सही है ऐसा सही है सही है हाँ भला इन गुलू हाँ असली जवान ही दे कोई शक नहीं सही है सही है कुत्ते रखे भाई वे पटे संत ना सही है माल ही ना है तेरा गुलू हाँ माल चरा थोड़ा वो खर्चा कर लगा ना सही है या सही है सही है सही है मेहनत की तरह मेहनत करनी है मेहनत अच्छी गाल है सही है ना नॉमिनेट भिड़या वा अच्छा बाकी पीछे बाय बाय चलो ठीक है मेहरबानी।